फिश ऑन गाइस, फिश ऑन। दूसरा आज का दूसरा मच्छी अपना जाल में फंसा हुआ है। ठीक है, जाल में नहीं, अपना खाटे में फंसा हुआ है। आज मेरे को लग रहा है कि रोहू का बारिश आज हो रहा है। ठीक है, अभी 5 मिनट भी नहीं हुआ। दूसरा मच्छी जो उससे पहले का जो मच्छी की वीडियो हमको पकड़ नहीं पाया, ले नहीं पाया। ठीक है, ओके, हाय, वेलकम टू माय चैनल फिशिंग ट्रेंड्स। अभी हम अपना वीडियो देखते रहेंगे। ठीक है, आज मुझे लग रहा है कि बारिश हो जाएगा। बारिश मतलब वो वाला बारिश नहीं, फिश का, मच्छी का बारिश हो जाएगा, रोहू का, वो भी अपना सेम बाइट। इस बाइट के बारे में अपना चैनल में डिटेल एक वीडियो में डाल रखा हूँ। ठीक है, उसका व्यूअर्स पहले आप देखना कितना है। ठीक है, 1 लाख के ऊपर व्यूअर्स भी गया हुआ, अच्छा रिजल्ट है, इसीलिए व्यूअर भी जा। ठीक है, आप लोगों को भी ऐसा सेम अगर बाइट बनाना चाहते तो वीडियो को ध्यान से देखना। ठीक है, कहाँ से क्या है वो आइटम कहाँ है, कहाँ मिलता है, मैं सब कुछ बता रहा हूँ उस वीडियो में। आराम से आप लोग बना दीजिए, आप लोग भी ऐसे मच्छी पकड़ लो। ठीक है, और अपने चैनल में अगर आप अभी पहली बार है तो पक्का एक लाइक और एक सब्सक्राइब कर देना। ठीक है, अच्छा वीडियो हम अपना वीडियो में डाल देंगे। और अपना बाइट लेके अगर मैं आ गया तब इतना समझ लो आपको नया बाइट आया, अभी नया खेल खेलने का टाइम आ गया। ताकि अपना वीडियो ऐसा है कि एकदम बिल्कुल एकदम नंबर 1 रिजल्ट वाला। जो अभी तक मैंने वीडियो नहीं देखा है वो जाके देखो, तभी पता चलेगा हम क्या बोल रहा है। ओके, अभी अपना फिशिंग कैसे चल रहा है वो देखते रहेंगे। और अपने वीडियो अच्छा लगे तो फिर दोबारा बता रहा हूँ, लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए भूलना नहीं।